अगर हम एक बलून के अंदर एक कॉइन को डाल के घुमाते हैं तो कॉइन के राउंड और फ्रिक्शन कम होने की वजह से कॉइन काफ़ी देर तक घूमता रहता है और इसमें से इस तरह का साउंड निकलता है। अगर हम उस बलून के अंदर एक नट को डाल के घुमाते हैं, नट की सतह पर 6 एंगल होने की वजह से बलून जो है काफ़ी तेज़ी से वाइब्रेट करता है और उसमें से मज़ेदार साउंड निकलता है, आप सुन सकते हो। और उस बलून के अंदर हम उससे बड़ा नट डालते हैं तो उसमें से इस तरह की आवाज़ आती है। अगर हम बलून के अंदर उन दोनों नटों को डाल देते हैं तो इस तरह का साउंड निकलता है और बाहर की तरफ ज़्यादा प्रेशर होने की वजह से बलून फट जाता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि हमें वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे।